हेलो दोस्तों, आज मेरी भतीजी का बर्थडे है तो उसका पार्टी हो रहा है बहुत अच्छा से धूमधाम से। ठीक है, तो आज हम लोग देखिए क्या क्या बनाए हैं। ये देखिए खीर, ये देखिए मटर पनीर, ये देखिए मटर पनीर, ये देखिए पास्ता बना हुआ है, ये देखिए बिरयानी बना हुआ है। तो किसको किसको खाना पसंद आया प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। थैंक यू।